बजरंग बली हनुमान, हे महावीर करो कल्याण, हे महावीर करो कल्याण। राम नाम से उठता हूँ और राम नाम से सोता हूँ, ध्यान तुम्हारा मन में करके राम के आगे रोता हूँ। कष्टों में है भक्त तुम्हारा दर्शन तो दिखला जाओ, शंकर जी के अवतारी मुझको बचाने आ जाओ। हे कलयुग के राजा हम सब तेरा ही बस ध्यान करें, कष्टों में है प्रजा तुम्हारी दया कृपा निधान करें। तुम